गाइस, मैं हूँ आपकी प्यारी चोचो। आज हमारे साथ नहीं है शिवांश। चोचो, आज मैं आपको एक चैलेंज दूंगा। आज आपको कैट बनना होगा और कैट की एक्टिंग करनी होगी। कर पाओगे? मेरी जादू की छड़ी मेरे हाथ में आ। ओ ओ चोचो, मेरी जादू की छड़ी मेरे हाथ में आ। ये आ गई मेरी जादू की छड़ी। अब इस जादू की छड़ी से पता है मैं क्या करूँगा? चोचो को मैं कैट बनाऊंगा। जानते हो कैट क्या होती है? देखिए कैट। ओ, ये क्या था? ये क्या बदतमीजी हो रही है? इधर से उधर कुछ भी सामान आया जा रहा है। और चोचो, बाय द वे, शिवांश आज हमारे साथ क्यों नहीं है? कैन यू एक्सप्लेन? क्यों नहीं है आज हमारे साथ शिवांश? मुंह खोल के कुछ बोलो। क्यों? सो रहा होगा। कितना अच्छा झूठ बोलती है, सो रहा होगा। चलो चोचो। चोचो, अब मैं आपको बिल्ली बनाने जा रहा हूँ। भीम भीम क्रीम क्रीम, चोचो को बना दे बिल्ली। अब चोचो बिल्ली बन गई है। चोचो, म्याऊ म्याऊ करके दिखाओ। म्याऊ। यस, उधर जाके दिखाओ म्याऊ म्याऊ करते करते। दीवार पे चढ़ के दिखाओ। भाग गई बिल्ली। सबको खा जाएगी। बिल्ली है या क्या है? राक्षस है जो सबको खा जाएगी। ओए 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 ओए। चोचो, हाँ, ये वेदर देखो गाइस, आज का कैसा हो रहा है ये देखो। वैसा तगड़ी बारिश होने वाली है। चोचो, मैं नहाऊंगी, मैं भी नहाऊंगा। चोचो, पहले ये बताओ, आप शिवांश को क्यों नहीं लेके आए? शिवांश को भी लेके आना चाहिए था ना। हैं? अरे वहां पे नहीं, शिवांश को भी लेके आया करो ना। शिवांश के साथ मुझे मजा आता है खेलने में। कैसे लाएं शिवांश को? चुटकी से? अरे वाह, चुटकी से लाते हैं। अच्छा, मैं बजाता हूँ। मैं शिवांश को लेके आता हूँ गाइस। 3, 2, 1। कितनी बार बुलाते हो मुझे? देखा, आ गया ना शिवांश। लेकिन ये नकली वाला शिवांश है, असली वाला शिवांश नहीं है। चोचो, आपके लिए गिफ्ट आया है। वो देखो, वो कोई आपके लिए गिफ्ट छोड़ के गया है। उसको अनबॉक्स करो, क्या है उसके अंदर? मुझे दिखाओ। पता नहीं क्या होगा गाइस उसके अंदर। क्या हुआ? हाँ, ओ माय गॉड गाइस, ये देखो, ये तो वही है। ओ माय गॉड, ये तो खतरनाक वाला मास्क है। काट लिया। चोचो, ये कौन छोड़ के जा सकता है आपके लिए? कहीं ये शिवांश का काम तो नहीं? तो किसका काम है? कहीं ये कारुबे का काम तो नहीं? हो सकता है गाइस ये कारुबे ने किया। हमने उस दिन कारुबे के साथ खेला था, आपने वीडियो देखी होगी। गाइस ये मास्क कितना खतरनाक है, मुझे तो इसे देख करके ही डर लगता है। पता नहीं कौन इस भूत हमारे पीछे ही पड़ गया इस मास्क को पहन के। चोचो, इस मास्क का क्या करे अब? जला दो? मैं नहीं हाथ लगाता, मुझे डर लगता है इस मास्क से। तुम्हारा कहने का मतलब है इस मास्क को मैं जला दूं? ये मास्क जल जाएगा? भाई मेरे को तो बहुत डर लग रहा है इससे। भाई मैं तो जा रहा हूँ यहाँ से। बाय बाय चोचो। ठीक है, बाय बाय। तू जला देना इस मास्क को। बाय बाय। क्या हुआ चोचो? क्या हुआ? निकालो। क्या मिला चोचो आपको? अरे वाह, ये क्या मिला? ये देखते हैं इसके अंदर क्या है। अच्छा, खोलो खोलो, क्या है इसके अंदर? डब्बा। इसमें तो ये बार्बी है। अरे वाह, बारबी। वाह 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 वाह। चोचो, आपको तो मजा आ गया, आपको बारबी मिल गई। आपको अच्छी लगती है बारबी? ओके।
चलो अब गाइस को कह दो, गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो बोलो।